आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके जियो फ़ोन नेक्स्ट में यहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ रही है कि आपके फ़ोन में यहाँ पर रिंगटोन साउंड वर्क नहीं कर रहा है, यानी कि कॉल आने पर आवाज़ नहीं आ रही है रिंगटोन की, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। इसके लिए आप अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करने पर साउंड के नाम से, तो साउंड ऑप्शन पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज आ जाएगा और यहाँ पर अगर आपने कॉल वॉल्यूम इस टाइप से कम कर रखा है या फिर आपका गलती से हो चुका होगा तो आप इसे इस टाइप से इंक्रीज कर लीजिए। यहाँ पर उसके बाद भी हो सकता है आपको प्रॉब्लम आएगी, तो नीचे स्क्रॉल करके आपको एक ऑप्शन मिलेगा फ़ोन रिंगटोन, इस पर क्लिक करके आपका ऊपर नन सेलेक्ट होगा तो कोई रिंगटोन पर क्लिक करके रिंगटोन सेलेक्ट करिए, उसके बाद ओके कर दीजिए। यहाँ पर आपको नन सेलेक्ट नहीं करना है तो ये बात आप ज़रूर चेक कर लीजिए। उसके बाद आपको नीचे मिलेगा एडवांस का ऑप्शन, एडवांस पर क्लिक करिए। उसके बाद सेम नोटिफिकेशन साउंड भी आपका नन नहीं होना चाहिए, तो ये सब चेक कर लीजिए। उसके बाद बैक आ जाइए। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर चेक करना है, आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। लेकिन उसके बाद भी अगर साउंड नहीं आ रहा है तो हो सकता है आपके फ़ोन में कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम होगी, यानी कि कोई हार्डवेयर इशू होगा, तो आपको अपने फ़ोन को रिपेयर कराना पड़ेगा इस कंडीशन में। यानी कि अपने फ़ोन को आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर पर दिखाना है या फिर किसी मोबाइल शॉप पर आप इस बारे में पता कर सकते हैं या फिर अपना फ़ोन चेक करा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।